हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल पूजा मंडल ब्लॉग से आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। मैंने आज और एक नया चैलेंजिंग वीडियो के साथ आई हूँ। आज का जो चैलेंजिंग वीडियो है वो है काफ़ी इंटरेस्टिंग है और काफ़ी आप सबको मज़ा आने वाला है। और ये जो चैलेंज है स्निंजिंग चैलेंज, वो तो आप सबको टाइटल थंबनेल देख के पता चल ही गया होगा। एंड आज का जो स्निंजिंग चैलेंज वीडियो है बहुत बहुत ज़्यादा मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो है। बहुत दिन से मुझे रिक्वेस्ट आ रहा था लेकिन मैं भूल चुकी थी। कल मुझे याद आया है एंड मैं फाइनली वो वाला वीडियो बना रही हूँ। और ये जो वीडियो है, मैं उम्मीद करती हूँ आप सबको ये वीडियो पसंद आए। मैं पूरी कोशिश करूँगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और मैंने आज जो चैलेंज करने वाली हूँ ये है सूखा वाला मिर्ची, आप देख सकते हैं। और ये है, क्या बोलते हैं इसको, मोर पंख शायद बोलते हैं, नहीं पता। ये देखिए, इससे भी मैं करने वाली हूँ। एंड ये थोड़ा सा मैंने घास ले लिए है, देखिए घास भी ली है, इसका नाम दूबी है शायद। और है मिर्ची पाउडर, रेड चिल्ली पाउडर। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं मिर्ची से करने वाली हूँ। कितना बेकार, गंदा है, गंदा। इससे कुछ नहीं हो रहा है, फालतू का टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। अब ले लेती हूँ मोर पंख। इससे कैसे करूँ? मुझे भी रिक्वेस्ट आया है, मैं छींकते वक्त अपने फेस को कवर नहीं कर सकती हूँ, तो इसी वजह से मैं कवर नहीं कर रही हूँ। अब पता नहीं क्या होने वाला है। गाइस, बैकग्राउंड से जो भी आवाज़ आ रहा है प्लीज़ उसको इग्नोर कीजिए, क्योंकि बैकग्राउंड आवाज़ तो होता ही है। अब ऐसा तो कोई सुनसान जगह है नहीं जहाँ मैं वीडियो बना सकती हूँ। फ़िलहाल मेरे पास कोई माइक भी नहीं है। चलिए, उसी से भी हो चुका है। तो मेरी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। अभी तो और दो चीज़ ट्राई करने वाली हूँ, काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो एंड तक देखिए। तो अब ये है दूबी है, तो चलिए इसको भी ट्राई कर लेते हैं। बहुत मतलब ये सब ना घुसाती हूँ ना तो बहुत गंदा फील होता है, कैसे बताऊँ मैं। बाप रे, ये तो और ख़तरनाक है। गाइस, इधर बहुत गर्मी है, आपका उधर कैसा है मौसम? वीडियो
इतना गर्मी है यहाँ, बहुत पसीना दे रहा है बहुत ज़्यादा। तो गाइस मैंने 3 चीज़ को ट्राई कर चुकी हूँ। अब है आखिरी, वो है चिल्ली पाउडर। पता नहीं ये तो फेस में लगेगा ना तो बहुत ज़्यादा जलने वाला है, तो चलिए इससे ट्राई करके देखते हैं। इससे करने से मुझे बहुत ज़्यादा छींकें आती है। अब फाइनली देखते हैं कितना छींक आने वाली है। अभी से इसका असर दिख रहा है। बहुत गंदा है। पूरा ये सब एरिया जल रहा है, मिर्ची जैसे जल रहा है। बहुत ही भयानक है। तो गाइस मैंने फाइनली वो कर दिया है स्नीजिंग वीडियो। आप सबको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। तो फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, बाय।